आइए आज हम बनाएंगे प्याज के पराठे। इसमें मैंने 2 प्याज बारीक काट लिए, इसमें धनिया डाल दिया है और 2 हरी मिर्चें डाल दी हैं। ये अब इसमें नमक डालेंगे। हींग डालेंगे। ये मैं हींग डाल रही हूँ। ये मैंने अजवाइन लिए, लाल मिर्च, आधा चम्मच चाट मसाला। आप चाहें तो आमचूर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डालती हूँ। इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें आटा डालेंगे। इसमें मैंने 2 बड़ी कटोरी आटा डाला है। अब इसको मिक्स कर लेंगे। और इसको अब गूंद लेंगे। अभी है हम आटे को गूंद रहे हैं। जब आटा सारा मिक्स हो जाए तो इसको 5 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। थोड़ा ये हमारा आटा गूंद गया है। ये हमने आटा गूंद लिया है और अब हम पराठे बनाएंगे। इसको मैंने 5 मिनट के लिए ऐसे छोड़ दिया था और अब हम इसके पराठे बनाएंगे। आइए। इसको हम गोल बना लेंगे ऐसे और अब बेलेंगे। ये मैंने अभी इसको तवे पे डाला है। जब तक ये सिकता है हम एक और बनाते हैं। ये बहुत ही आसान तरीका है पराठे बनाने का। आप इसमें काफ़ी अपने आप से इन्वेंट भी कर सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं। आप इसमें आलू का बना सकते हैं, सब्जी बच जाती है वो डाल सकते, वो उसके साथ गूंथ सकते हैं। आप दाल के भी बना सकते हैं इस तरीके से। आप घी ले सकते हैं, देसी घी, उससे इसको सेक सकते हैं। ये देखिए हमारा पराठा सिक गया। अब इसको निकाल लेंगे। अब आप इसको चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये मैंने चटनी बनाई है। चटनी बनाना बहुत आसान है। इसमें धनिया, 2 हरी मिर्च और 4 लहसुन और एक छोटी सी प्याज
और एक टमाटर मीडियम साइज़ का। इन सबको काट के इसमें नमक डाल दें, मिक्सी कर लें और फिर ये ऐसे बन जाती है। और आप इसका स्वाद ले सकते हैं और आनंद उठाएं अपने ब्रेकफास्ट का। और मुझे ज़रूर बताएं कि कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा आपको। प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और कमेंट करिए। थैंक यू।